पहले से मेरी चेतावनी, अगर वे सुधरे नहीं तो राम नाम सत्य है कि यात्रा आप निकलने वाली है। पहला बच्चा मेरा ऐसे चला गया, वो पता उस वक्त का सोच रहा दुनिया में भी नहीं आया, तो पहले ही मार दिया गया। लव जिहाद का जहर घोलते हैं ऐसे तमाम देशद्रोही गद्दारों को, हिंदू विरोधियों को, हिंदू अब स्वयं सड़कों में उतर कर सबक सिखाएगा। पूरी सपोर्ट पुलिस प्रशासन देता है, नेहा कांड में पुलिस ने हमारी पूरी सपोर्ट की थी। द पॉलिटिकल एजेंडा इज टू टारगेट द मुस्लिम माइनॉरिटी, फर्दर डिमोनाइज देम एंड क्रिएट अ ब्रीच है योजना। मैं ये बिल्कुल स्पष्ट कह सकता हूँ, हिप्नोटिक्स के डॉक्टर के पास भी लेके गए कि इसने मुझे हिप्नोटाइज करके रखा है। लव जिहाद सबसे बड़ा विश्व का आज की डेट में षड्यंत्र बन चुका है। होते हैं जिनमें हौसले, मिलते हैं उनको रास्ते। ये दुनिया नहीं है हिंदू, उस जिलों के वास्ते, उस जिलों के वास्ते, उस जिलों के वास्ते। जय श्री राम। ये लव जिहाद होता क्या है? एक योजना के तहत और अपनी पहचान छुपाते हुए हिंदू लड़की से मित्रता करना, उसके साथ शादी करना, और ये इसको ही जिहाद बोलते हैं। तमाम सारे मदरसे और तमाम सारी मस्जिदें, इनके अंदर योजना तरीके से इनको ट्रेनिंग दी जाती है। डीएम साहब की परमिशन दिखा दे धर्म परिवर्तन करने की, और चली जा। धर्मांतरण का कोई वो है तुम्हारे पास? Some call it a criminal conspiracy, some call it a myth. But two of the largest BJP states in India, Uttar Pradesh and Madhya Pradesh, were the first to bring in a law to counter what they called the growing threat of love jihad. The law seeks to punish religious conversion through force and deceit. With strict punishments too. Jail for 1 year to 5 years and a fine of ₹15,000. Unlawful conversion of minors and women from the SCST community will attract jail of up to 10 years. Which has been used to arrest or disrupt multiple interfaith marriages and relationships. In this documentary, we set out on a journey to find the reality, the politics and the human cost of this new law. Muskan changed her name from Pinky when she married Rashid in July 2020. The two fell in love while working in Dehradun, decided to get married and returned to Rashid's hometown in Muradabad to spend the lockdown. माध्यम से पता चला था जी। एक देहरादून की हिंदू लड़की है जी। और एक मुस्लिम लड़के के साथ वो धर्म परिवर्तन करने कांट तहसील में। अभी इनसे सिर्फ इतना पूछा इनका नाम क्या जी। और अगली पूछताछ पुलिस के सामने होगी और नाम इन्होंने बताया अपना पिंकी। पिंकी, अच्छा। और देखिए यहाँ पे बुर्का पहने ठीक है। The new anti-conversion law in UP allows only the person who is converted or their family members to file an FIR. So Monu made a call to Muskan's hometown in Bijnor. मेरी मम्मी ने मना कर दिया, उनसे फोन पे बात करी कि मैं नहीं आ रही, तो उन्होंने जबरदस्ती कहा कि हम खर्चा देंगे, हम पैसे लगाएंगे, तुम अपनी यहाँ पे लड़की लेके जाओ, ये वो है। तो उन्होंने जबरदस्ती अपनी गाड़ी लेके गए वहाँ से, उन्हें लेके आए वहाँ से घर से मेरे। तो मम्मी ने लिखवा दिया, हमें बंद कर दिया गया। Rashid was arrested under UP's new anti-love jihad law, even though he got married 4 months before this law even came into existence. While Rashid and his brother were sent to jail for 2 weeks, Muskan was taken to a government shelter home, where she suffered a miscarriage, allegedly due to medical negligence. Thirteen days later, Muradabad police said it has found no evidence of love jihad against Rashid and released him on bail. Meanwhile, Monu claimed he's strengthening his network of karyakartas to keep a vigil on interfaith marriages in the region. But he is not the only one. In one of West UP's most communally volatile town of Saharanpur, we met Vijaykant Chauhan. Vande Mataram! Documentary bana rahe hain Vijaykant Chauhan ji ke upar. So, ye aap unko jante hain? Main abhi aaya hu, suna hai ki Vijaykant aapki sakriy hai. Owner of a local Gaushala and allegedly charged with over 150 criminal cases, Vijaykant claims to be the first to have unearthed the conspiracy of alleged love jihad in West UP. अपनी मुट्ठियों को इस तरह बंद कर लेंगे जैसे आपकी इस मुट्ठी के अंदर किसी लव जिहादी गुंडे की गर्दन है, देशद्रोही गद्दार की गर्दन है, उसकी गर्दन को आप दबा रहे हैं, उसका खून
निचोड़ के नीचे जमीन पे जा रहे हैं और आपको पूरी संतुष्टि मिल रही है। आप देश रक्षक है, आप धर्म रक्षक है, आप भारत माँ के सेवक है। हर इलाके में मेरा संपर्क है, तो कहीं भी कोई घटना आती सूचना मिलती है तुरंत मेरे पास सबके नंबर है, मेरे मोबाइल में 12-13 नंबर है। वीर बना दे माँ, सच्चा वीर बना। पूरे भारत में लव जिहाद के विषय में सबसे ज़्यादा कार्य मैंने किए हैं और सबसे पहले न्यूज़ चैनल पे लाने वाला आपके आशीर्वाद है भगवान की, पता हमें ही सौभाग्य मिला है। इसमें इस लड़की का पति बन के पेश हुआ था, क्योंकि ये लड़की हमारी उस वक्त ना समझ थी, मंदबुद्धि थी, जाने अनजाने उसकी लव जिहाद की शिकार हो गई। उसे बचाने के लिए एक कानूनी दाव पेश हमने खेला, हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग दूसरी शादी नहीं करती जब तक पहला तलाक नहीं हो जाता। बचाने का प्रयास किया लेकिन बचा नहीं पाए। विजयकांत टोल्ड अस हाउ ही कंस्पायर्ड अगेंस्ट द लॉ टू स्टॉप अ हिंदू गर्ल फ्रॉम मैरिंग अ मुस्लिम मैन अ कपल ऑफ इयर्स अगो इन सहारनपुर, ब्रिंगिंग द टाउन टू अ बॉयल। वो बयान तो फॉर्मेलिटी होती है, सिर्फ दबाव में होती है लड़की, जो कुछ नहीं कहती है, सिर्फ अपने आप लिख देते हैं हाँ मैं इसके साथ रहना चाहती हूँ, मैं बाली हूँ। जो बयान 12 बजे के बाद होता है उसे 10 बजे से पहले ही कोर्ट के अंदर करा के वापस भगा दिया। देखा जब से टोला, ओ मेरा रंग देख, ओ मेरा रंग देख, ओ माहे रंग दे बसंती चोला। Cashing in on his contacts and influence in the area, Vijayakant gets access to different schools, colleges and academic coaching centers in Saharanpur. He took us along to one such coaching center. Jai Shri Ram. Bharat Mata ki Jai. Right after a 12th standard commerce class, he entered the room and told the kids about how to protect themselves against love jihad. Bharat Mata ki Jai. भारत माता की जय। जोर से, भारत माता किसकी माता है? भारत माता किसकी माता है? आपकी है तो हाथ उठाइए एक बारी। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। थैंक यू, धन्यवाद। ये लड़का बैठा है, इसने माथे पे टिक्का लगा रखा है, या इसने हाथ में कलावा पहन रखा है, या गले में हिंदू लॉकेट पहन रखा है। आपको हल्का सा डाउट होता है कि ये लड़का हिंदू लगता नहीं है, लेकिन ये व्यवहार ऐसा कर रहा है जैसे दिखावा कर रहा है, कुछ नौटंकी कर रहा है। इसको पता लगाना है, आपको केवल 2 मिनट लगते हैं पता लगाने में। आपने पूछा कि आपका नाम क्या है, क्या नाम आपका, क्या नाम है, खड़ा होइए, क्या नाम आपका? अंश। अंश, यानी कि इन्होंने बताया आपका नाम अंश। आपके पापा का नाम क्या है? हरीश। क्या नाम है, जोर से बोलो। हरीश। हरीश, यहाँ तक ये आपको नॉर्मल तरीके से बता देगा कि मेरा नाम हर्ष है और मेरे पापा का नाम हरीश है। जब आपने और थोड़ा नजरें टेढ़ी करी, अच्छा तो आपकी दादी का नाम क्या है? ये हिंदू होकर भी अपनी दादी का नाम नहीं बता पा रहा है, समझ गया ना, हिंदू होकर भी अपनी दादी का नाम नहीं बता रहा है, तो सोचो वो कितना डगमगाएगा। 10,000 के लगभग लड़कियां पिछले 20-25 साल में लव जिहाद की शिकार हुई। During the class, Vijayakant spoke about how the Khans in Bollywood have entrapped Hindu girls in marriage, how several young Hindu women have gone missing from Saharanpur, and how Muslims have murdered Hindu girls in Kashmir. All without any evidence or facts. एक तरफ गाय का खून पीने वाला, गाय की हत्या करने वाला, गाय का मांस खाने वाला, और एक तरफ आप गाय की सेवा करने वाले, गाय की पूजा करने वाले, गाय को मां मानने वाले, क्या ये दो लोग भाई भाई हो सकते हैं? हो सकते हैं कभी? तो एक योजनाबद्ध तरीके से पूरे भारत में एक फर्जी नारा दिया था, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई। After he finished his 40 minutes class, we asked him to leave so that we could talk to the kids in private. कौन-कौन इनसे सहमत है? जो भी कह रहे थे इनसे सहमत है? आपको सही लगता है ये जो कह रहे थे? क्यों सही लगता है? ये तो अब रोज न्यूज में आ ही रहा है कि लव जिहाद की शिकार हो रही है लड़कियां हमारी, और उन पे जुर्म करते हैं ऐसे मुसलमान, और उनका धर्म परिवर्तन करते हैं ऐसे, सारा देखते हैं रोज न्यूज में। हर मुस्लिम गलत होता है, क्या हम इंसान को परख नहीं कर सकते उनकी? ऑलमोस्ट हो सकता है कि उनकी जाति जाति से सिखाया जाता हो कि मतलब ये सब गलत करने के लिए, पर हर कोई तो नहीं। इन्हें अपने महापुरुषों की जानकारी होगी तो ये आपका अभी जो बात दे रहे थे मुंह तोड़ जवाब देते हैं, आप इनसे प्रश्न भी ना करवाते कि आपने हमारे देश के बारे में, हमारे धर्म के बारे में, हमारी गौ माता के बारे में, हमारी बहन बेटियों के लव जिहाद के बारे में नेगेटिव क्वेश्चन करने का प्रयास ही कैसे किया? In 2015, when there was no anti-love jihad law, the Quint had done a documentary where we had met young kids who were being given weapon training to fight against love jihad. मुसलमान हमारे देश की लड़कियों को जिस तरीके से खराब कर रहे हैं, उनको बचाने के लिए हम उनकी रक्षा के लिए इस तलवार को चलाना सीख रहे हैं, ठीक है? अपनी बहनों की रक्षा के लिए इस तलवार को उठाना बहुत जरूरी है। अपनी बहनों के लिए तलवार को उठाना अच्छा है।
Around a year before this documentary was made, in 2014, a case of an interfaith couple, Shalu and Kaleem, had shaken Western UP. Shalu had accused Kaleem of abduction, gang rape and forceful conversion. Their case was taken up as a textbook example of love jihad by right-wing groups and BJP leaders, including the then Gorakhpur MP and the current UP Chief Minister Yogi Adityanath. BJP's political campaign before the 2014 by-election also found many mentions of love jihad. But 2 months later, Shalu eloped with Kaleem and claimed that her father had pressured her to file the case against him after taking money from a local BJP leader. Kaleem was granted bail by the Allahabad High Court in April 2015. They got married in the same year. We visited their village near Meerut in December 2020. The couple now lives in an undisclosed area and despite repeated attempts did not want to speak to the media to avoid further trouble. Kaleem's family told us their lives and relationships have changed since the incident. 6 saal beet gaye hain abhi. Aapne unko apnaya hai? Nahi, hamara koi samband nahi unse. Usne ek aad baar uska phone aaya tha mere number pe, maine mana kar diya ek do baar aaya tha. कि हमसे बात करने की जरूरत नहीं, जब तूने हमारी सारे समाज में नाक कटवा दी, जो हमारी बरादरी है, हमारे लोग हैं, रिश्तेदार हैं, हमसे कोई बात करने को तैयार नहीं है. But right-wing groups still take credit for bringing forth the concept of love jihad through Shalu and Kaleem's case. बहुत अच्छी तरह हमने लड़ाई लड़ी थी उसकी. थाना घेरा हुआ, थाने को हमने और चेता दिया था बिल्कुल हमने हम अगर कार्रवाई नहीं हुई, FIR दर्ज नहीं हुई तो हम महापंचायत करेंगे और महापंचायत इतनी भयानक होगी तो यह शासन और प्रशासन को हिलाकर रखेगी. Meet Balraj Dungar. He claims to have been a part of the Bajrang Dal for 15 years and has also served as the outfit's West UP head before exiting in 2019. Hindutva ka koi bhi aaj issue hota hai to usme bhi aaj bhi apni bhumika kahin na kahin kisi na kisi roop mein wo rehti hi hai. He is now a BJP member, aspiring for a ticket in the next UP elections. Sitting in his house in Meerut, he tells us how he, along with his acquaintances in Bajrang Dal, get involved and stop interfaith marriages. परिवार हमको इन्वॉल्व करता है तो हम इन्वॉल्व होते हैं. अभी जैसे कि बरेली की लड़की दो यहाँ सितंबर माह से 29 सितंबर से मेरठ में रह रही थी तो यहाँ स्थानीय लोगों के माध्यम से जानकारी आई, परिवार के लोगों से बातचीत की गई. उन्होंने कहा कि हमें तो 2 महीने से पता नहीं हमारी लड़की को कौन ले गया, कैसे ले गया. उसके बाद मुकदमा दर्ज हुआ, FIR हुई. The couple he is talking about had eloped from their homes and had been living together at a rented house in Meerut since September. They were due to get married at an Arya Samaj Mandir when the landlord, with the help of Bajrang Dal members, went and complained to the police station. हिंदू संगठन के लोगों ने इन्फॉर्म किया था मुझे, उन्होंने यही बताया था कि इस लड़की को जबरन लोग रख रखा है. उसी के तहत पूछताछ हुई थी. लड़की को पूछा गया कि आपको कोई कैद रखा है, ये आपका कोई धर्म परिवर्तन तो नहीं कराया, ये आपकी मतलब आपके साथ कोई अपराध तो नहीं हुआ है. तो उसने बताया मैं बालिग हूँ, स्वतंत्रता का मुझे अधिकार है और जो है मैं अपनी मर्जी से इनके साथ रह रही हूँ, मेरे घर वाले मुझे नहीं रखना चाहते हैं. फिर मैंने उनके घर वालों से बात की, घर वालों ने मुझे उस दिन बताया था कि हमारे मतलब हमारा अपनी बेटी से कोई मतलब नहीं है और हम जो है इसका शकल भी नहीं देखना चाहते और ना हमने कोई FIR कराई है. कुछ हिंदू संगठन वगैरह लगे थे उनके साथ में. बरेली में इनके माँ बाप ने मुकदमा लिखा दिया है. लव जिहाद मामला निकला पुलिस ने. पहले हमें कुछ मालूम ही नहीं था, जो हम उसका थे हम तो खाली घूमते रहे. कुछ हिंदू संगठन के लोग आए थे क्या? हाँ वो लोग आए थे. हाँ मेरा तो फोन आया था, उन्होंने बताया हमारे लिए, हमें नहीं मालूम था कुछ. अच्छा मीरज क्या बताया था एग्जैक्टली? यही बताया कि लड़के का नाम बताया, इससे पता चला. तो मुसलमान हो सकता है लेकिन वो लव जिहाद कैसे हुआ सर? तो मुसलमान हो सकता है, लव जिहाद नहीं होगा. हमारे हिंदू संगठन लोगों ने कहा, उन्होंने बताया तो सबको मालूम हो गया, तो उन्होंने कहा चलिए जब ये बात है पूछना पड़ा. Balraj Dungar believes just as alleged Hindu exodus had emerged as an important electoral issue in the 2017 Uttar Pradesh Assembly elections, love jihad could dominate the narrative in the 2022 polls. He says there is a lot of difference between how Hindus were treated in UP when Samajwadi Party was in power and now that BJP is in charge. Muzaffarnagar danga face kiya humne. Muzaffarnagar riots that killed 42 Muslims and 20 Hindus and displaced hundreds was spun around the mega narrative of love jihad. Hai to jihadi mane hinduo ko apmanit karne ka ek bahut bada sadyantar tha. Bhai hindu ladki ko chhedenge, hindu ladki ka dupatta khichenge, uske sath chhata kasi karenge, wo kuch kahenge nahi, wo dabe rahenge. The claim of stalking of a Hindu girl by a Muslim boy that had become the flashpoint of the violence was later reported to be false. The initial FIR had allegedly stated only a motorcycle accident.
But several BJP leaders and right-wing groups organized a massive public gathering with the name Beti Bachao Mahapanchayat. लड़की का कोई मामला नहीं है, ना रिपोर्ट में है, ना इनकी पहली कोई रिपोर्ट है। बाद में हुई जी ना, तो धर्म की लड़ाई, फिर तो सब नेताओं ने बनाई है धर्म की लड़ाई जी। उस खेड़ा महापंचायत को हमने लीड किया था, लेकिन वहाँ जब प्रशासन ने लाठी चार्ज किया उसके बाद आक्रोश बढ़ा। अरे भाई, आप हनुमान जी की पूछ में आग लगाओगे तो लंका तो जलेगी ना। देश बहू और गाय को बचाना है तो नरेंद्र मोदी को लाना है, वॉज द स्लोगन एट द महापंचायत एंड इन वेस्ट यूपी फॉर मंथ्स इन 2013। द बीजेपी क्लीन स्वेप्ट वेस्ट यूपी इन द 2014 लोकसभा इलेक्शंस। है योजना, मैं बिल्कुल स्पष्ट कह सकता हूँ भाई, इतनी घटनाएं एक ही जैसी घटनाएं होती है तो योजना के अनुसार होती है ना। बलराज डूंगर गेव मी सेवरल एग्जाम्पल्स ऑफ केसेस ऑफ किडनैपिंग, मर्डर, स्टॉकिंग, रेप बाय मुस्लिम मैन ऑन हिंदू वुमेन, ऑल ऑफ देम ग्रेव क्राइम्स, बट ही कुडंट टेल मी हाउ ऑल ऑफ दीज क्राइम्स वर कमिटेड इन अ प्लान्ड कंस्पिरेसी। योजना कैसे हुआ, कौन से मदरसे में इन लोगों को सिखाया जाता है, कहाँ से फंड आती है, इसका अभी तक कोई पंजाबी समाज की लड़की को लेकर आएंगे तो उसके 5 लाख। द सेम रेट कार्ड वॉज साइटेड बाई विजय कांत चौहान इन सहारनपुर इन अ सनातन संस्था बुक इन 2010 एंड इन सेवरल वायरल व्हाट्सएप मैसेजेस एंड ट्वीट्स। But the source of this rate card has been debunked multiple times by multiple publications. इसका evidence कहाँ? देखिए, evidence का तो मैं इसको proof नहीं कर सकता, लेकिन ऐसा मैंने एक दो जगह पढ़ा है। Remember the WhatsApp groups shown to us by Vijayakant Chauhan? Those groups and other social media platforms like Facebook, Twitter and even YouTube are used to spread propaganda videos with fake claims and incriminating messages. There is one more such popular claim, the rise of the Muslim population. देश के एक एक हिस्से में मुसलमानों की संख्या बढ़ाकर हिंदुओं को मिटाने का षड्यंत्र किया जा रहा है। But as per census data, if Hindus and Muslims continue to grow at the same rate, Muslims will only catch up with the number of Hindus in India in about 200 years. In fact, data from the past 2 decades also show that Muslim population growth rate has declined more than that of Hindus. धर्म परिवर्तन करके आने वाली लड़कियों का निकाह पढ़ाया जावे, ऐसी मुसलमानों में न कोई संस्था है, न ऐसा कोई इदारा है, न ऐसा कोई मदरसा है, न ऐसा कोई कॉलेज है, न ऐसी कोई सोसाइटी है, कहीं भी इसका हमारे यहाँ कोई इंतज़ाम या तसव्वुर ही नहीं है। यानी जिस चीज़ को हम पसंद नहीं करते उसका इंतज़ाम क्यों करेंगे। द फर्स्ट सीड्स ऑफ लव जिहाद क्लेम्स वर रिपोर्टेडली सोन इन कोस्टल कर्नाटका बाय राइट विंग ग्रुप्स एंड इन केरला बाय द बिशप्स काउंसिल वे बैक इन द अर्ली 2000s। फर्स्ट टाइम आई हर्ड अबाउट the idea of love jihad and the campaign against it was in coastal Karnataka. The three kinds of people they recruited a great deal for this campaign. They were cinema ushers, bus conductors, and cafe waiters. Now you might wonder why. If they were all trained that if into the bus or into the cinema or into the cafe a Muslim boy came in with a Hindu girl, they would quickly inform a control room so that while they were still there, they would arrive and they would sort of beat them up, humiliate them. They dragged them to a police station. There was no law that was broken and the police knew it, but they would also humiliate them and ultimately get their parents' names, and especially the girls' parents would be called and humiliated. Some of them would commit suicide. In 2009, after the church claimed that young Christian girls were being converted en masse by Muslims, the Kerala High Court directed the then state police chief, Jacob Panews, to conduct a probe into any organized conspiracy. Was there any finding of love jihad when you had probed the cases? The love is not for jihad. But what I found was that when this conflict between families arises, some group engaged the picture and affords the protection to the girl and the boy. At that time, there was no link to any other group. Since then, different investigations and SITs formed to probe love jihad claims in different parts of the country, including in UP, have found no evidence of any conspiracy.
Even the Union Home Ministry and the National Commission for Women have denied having any data or definition for love jihad. Despite that, it does not stop right-wing groups from peddling fake news or threatening violence in the name of love jihad. आज हमने वो हथियार छोड़ दिए हैं, तब ये लव जिहाद हो रहा है, वरना ये कभी भी नहीं होगा। वो तो हमारी बहन बेटियों को भी मार दें और हम वायलेंस भी ना करें। ये अंतिम है, इसके बाद तो इनके रूह ना कपा दी तो इनाम दे। I met these leaders of various Hindutva groups outside Nikita Tomar's house. She was brutally killed by her stalker. But since the accused was a Muslim and the girl a Hindu, the case was twisted to be one of love jihad. 2 days after her death, the right-wing groups gathered outside her house and lied about the facts of the case. Jihad isliye hua ki us ladki se pehle mila jata hai Hindu naam se. हाँ, ये लड़का भी हिंदू नाम से मिला जाता है, हिंदू के नाम से। न्यूज में एक आया था कि राहुल नाम बता रहा था उसने, ऐसा तो कुछ मैंने सुना नहीं है मैडम। अच्छा मैडम, लव जिहाद तो मैं जानता ही नहीं क्या होता है, हमें तो पता ही नहीं है, तो जो विशेषज्ञ हैं, जो जानकार लोग हैं वो बताएंगे। सम ऑफ दीज राइट विंग ग्रुप्स आउटसाइड निकिताज हाउस एंड इवन बलराज डुंगर हैड क्लेम दैट मेवात इन हरियाणा इज अ हब ऑफ लव जिहाद केसेस, सो वी डिसाइडेड टू विजिट मेवात। व्हेन वी वेंट देयर वी डिडंट फाइंड एनी केस ऑफ फोर्सिबल कन्वर्शन। What we did find though were budding groups of vigilantes who said they do not need state sponsorship to stop interfaith marriages. Monu Sahu claims to be a member of the Dev Sena outfit in Firozpur Jhirka. He took us first to a local journalist's office. Monu says the local journalist helps them get information about cattle killing and love jihad cases in Mewat. Leha Kand mein police ne hamari puri support ki thi. The case he's talking about had put Mewat on the edge in 2019 over the interfaith marriage of a couple. The girl, belonging to the Hindu community, released a video declaring that she had married a Muslim man on her own volition. क्या सपोर्ट किया पुलिस? पता था नहीं ये कि देखो हमने रोड जाम किया था, रोड जाम कम से कम हमने 8-9 घंटे एनएच जाम किया था, एनएच जाम करने के एनएच तक कोई नहीं, घंटे भर से ज़्यादा कोई जाम नहीं कर सकता। ये सपोर्ट ही था उनका, मान लो लड़कियाँ हमको हमने बरामद कर ली तो उनको हम कितनी छूट देते हैं आप इसका इलाज, मतलब इसको समझाने बुझाने का सप्ताह सब, तो हर तरीका से करते हैं सपोर्ट तो, पर हम ही इतना ओपनली नहीं बोल पाते हैं। इन पे क्या है जो इनके एमएलए हैं सारे इन्हीं के हैं, यहाँ पे तीनों एमएलए इन मोमडनी हैं, हमारा यहाँ कोई ऐसा मजबूत नेता है नहीं। हमारा शिव मंदिर है ना, जहाँ के पत्रकार साहब बोल रहे थे वो एक प्राचीन मंदिर है, ये वाले जाते हैं घूमने फिरने, लड़के भी वहाँ मतलब दुकान वगैरह तो वो नजर रखते हैं, जैसे सबको पता है भाई कौन आते हैं कौन नहीं आते हैं, नजर रखते हैं, अगर सब होता है तो इनकी पूरी पकड़ लेते हैं। कमरा बना रखा है, कमरा है वहाँ ले जाते हैं, कमरे में बैठे पूछते ताते पूरी इंक्वायरी करते हैं, फिर अपना जॉब में कर लेते हैं, पुलिस वालों को पहले फोन कर देते हैं। अच्छा। जब पुलिस को पहुंचने में 15 मिनट लगती है, देखो जब तक हमारे हाथ में, हम तो अपने तरफ पूरी खातिरदारी करते हैं उसकी। During a documentary on Gaurakshaks in 2018, we had met a couple of cow vigilantes at this very temple who had told us how mob attacks on Muslim cattle traders were done in an organized manner. अगर वो गोताखोरी के लिए ले जा रहा है, तो उसको वहीं काट दो। कानून का तो बाद में देखा जाएगा। While police in Firozpur Jhirka denied having any knowledge of love jihad cases in the region or working in nexus with right-wing groups to stop interfaith marriages, some police officials we met near UP's Modi Nagar justified the need for a law against Muslims. दोनों आई एस टॉपर थे, नंबर वन नंबर टू, जब वो उसको तलाक दे सकता है उसमें से जो लव जिहाद हुआ है क्या हुआ है, उन्हें दोनों को बोल दिया कि लव जिहाद है। In a Delhi-based NGO working as a support group for interfaith and intercaste marriages, we met a couple from East UP who fell in love while studying at a common coaching center. हम लोग कोचिंग सेंटर में प्रिपरेशन करते थे जहाँ पे साथ में हम लोग मिले, पहले 6 से 8 महीने तक तो सिर्फ दोस्ती थी, उसके बाद कब कन्वर्ट हुआ प्यार में मतलब वो तो मतलब नहीं बता पाएंगे, मतलब पता ही नहीं चला। तो After fighting harassment from family, when the couple, both of whom are consenting adults, wanted to get married to each other, they had to come to Delhi, only because they had no faith in UP police. इनके पापा थोड़ा violent हुए हैं, इन्हें पुलिस को बुलाया।
पुलिस उल्टा इनके पापा का साथ दे रही है और इनके खिलाफ बोल रही है। पुलिस का ये भी स्टेटमेंट अच्छे से याद है, ऐसे केसेस में लड़के की मॉब लिंचिंग करा देते हैं। एड्रेस दे दो, लड़के का एड्रेस दे दो, हम नहीं पढ़ पुलिस कह रहे हैं। आपस में वो लोग कॉन्वर्सेशन मैंने सुनी, कह रहे पुलिस ने कहा है लड़के को लेकर के महिला कांस्टेबल से दो चार थप्पड़ लगवाएंगे सही हो जाएगी। अ वायरल वीडियो फ्रॉम 2018 शोड यूपी पुलिस स्लैपिंग अ गर्ल फॉर एलिजिबली चूजिंग अ पार्टनर फ्रॉम अ डिफरेंट रिलीजन। उल्ला ज्यादा पसंद आ रहा? नहीं, तो इतने दिखा दे रहा तो हिंदू के होते हुए हिंदू को शर्म नहीं आ रही। प्रोफेशन में मैं एडवोकेट हूँ और विजयकांत और जूनियर भगत सिंह उनके ट्रस्ट की मैं लीगल एडवाइजर हूँ। In Saharanpur, Vijayakant's legal advisor explained how police works in nexus with him. Police मदद करती है उनको, मैंने कहा ना internally इन्हें हर तरह का support करती है। जैसे कोई encounter मारा बदमाश, कह रहे भैया कि विजयकांत को 10-15 भी फर्जी पड़े तो कह रहे भैया आपके safety के लिए काम है। We met another interfaith couple at Dhanak. They are seeking protection and a safe home in Delhi. मैंने इनको हर किसी के हेल्प करते देखा, इन्होंने कभी हिंदू मुस्लिम छोटा बड़ा बूढ़ा बुजुर्ग कुछ भी नहीं समझा, इसलिए मेरे को ये पसंद नहीं लगी। The couple had to elope from their homes because the girl's family had filed a false theft case against them to stop them from getting married to each other. ये सोचा ही नहीं था हम भाग के शादी करें, हमने यही सोचा कि अपने पहले अपने फैमिली को बताएं। तो लेकिन वो मेरा जबरदस्ती रिश्ता किया, डेट फिक्स करने वाले थे तो मैं पहले दिन वहाँ से निकल चुकी थी। Generally, the couples are in a hurry because of forced marriage or the family comes to know and the family is, you know, pressurizing. She's put in a forced confinement. So they immediately want to get married. So the easiest way for them is to do a religious marriage where one has to convert, because no religious marriage can take place from people of two different faith. हम तीन साल से relationship में रह रहे हैं और इस रिलेशनशिप को हम शादी में कन्वर्ट करेंगे जो स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत करेंगे। उसमें ना ही तो हमारा नाम चेंज होगा ना ही हमारा धर्म। इफ दे आर गिविंग एन अपॉर्चुनिटी दे विल गो फॉर स्पेशल मैरिज बिकॉज़ देयर इज नो कन्वर्जन पर्टिकुलरली इनटू इंटरफेथ मैरिज, बट इट इज कंबरसम बिकॉज़ नोटिस पीरियड एंड द प्रैक्टिसेस व्हिच आर प्रेवलेंट। The practices that he is talking about includes a 30-day notice period during which applications of the couple are hung publicly in the DM's office, making them vulnerable to vigilantes and their families to intervene and hinder the marriage. ये जो ऐसे courts में जाते हैं शादी करने के लिए या lawyers होते हैं हमारे वो बता देते हैं हम। In the District Court of Merit, we met a lawyer who told us how they help right-wing groups. नोटिस बोर्ड होता है वो ओपन कोर्ट का होता है, नोटिस बोर्ड पर आकर के कोई भी देख सकता है। जो अपने घर से भटकी हुई लड़कियां होती हैं अगर उनसे जो सामाजिक संगठन के लोग हैं वो एडवोकेट्स से अगर हेल्प लेते हैं तो एडवोकेट्स हेल्प करते हैं। अगर कोई लड़की अपने घर से गायब हुई है और उसके मदर फादर पता करना चाहते हैं कि कहीं इन्होंने मैरिज के लिए एप्लीकेशन तो नहीं फाइल की एडीएम सिटी साहब के यहाँ, तो उसका पता करके बता देते हैं, कोर्ट से पता लग जाता है क्योंकि कोर्ट के नोटिस बोर्ड पर वो नोटिस लगा हुआ होता है, कोई भी आकर के देख सकता है उसको। Lawyers argue that even if there are indeed any illegalities in these conversions, that is already covered in the existing legislations in the country. Then what does this new anti-conversion law aim to achieve? It alters the relationship between the citizen and the state by allowing the state to intrude into the lives of people, into their very intimate decision, both with regard to who they wish to marry and with regard to which religion they wish to practice. Experts draw parallels of the new anti-conversion laws in India with the Nuremberg laws of Nazi Germany, the anti-miscegenation laws in the USA and the apartheid era laws in South Africa. They point out that the objective of those laws was not just about prohibiting marriage, it was about creating discriminatory conditions. What are the grounds that this ordinance marks out? Allurement, offer of any temptation, any gift. So, what about a gift of a bouquet of flowers? Is that a gift? I don't know. Who's going to decide? Better lifestyle, the temptation of a better lifestyle. Maybe the Muslim man has a better standard of living. So then, is he
is the romance not the real reason or the love, but actually it is because he has offered a better lifestyle to her that she has converted. These are the problems which are inherent in this ordinance. It is no surprise that they are barging into people's homes, relationships, marriages, and arresting them arbitrarily. Reconversion is considered to not be a crime. So you go scot-free the moment you come back. So that is actually a classic case of state-sponsored घर वापसी. तो ये जब घर वापसी बोलते हैं तो वो मर्जी से आना चाहते हैं कि उनको भी दबाव डाला जाता है. आज भारत के अंदर कोई व्यक्ति ऐसा है कि जहां दबाव चलता हो? In a landmark judgment in 2017, the Supreme Court had set aside the Kerala High Court's order that had annulled the marriage of a young Muslim convert, Hadia, and her husband, Shafin Jahan. The top court had, however, asked India's Counter-Terrorist Task Force, the National Investigation Agency, to probe if Hadia was forced to convert. But even that investigation could not find any conspiracy of love jihad. Hadia's case, Supreme Court finally, when it wrote the judgment, recorded that all of these apprehensions and in that case the High Court had actually annulled the marriage, etc., and said that this girl was under coercion and fear. So the court said that the High Court has not taken into consideration that freedom to exercise that right to choose a life partner, to love somebody, these are all matters of choice, and these are all, you know, intrinsically founded in Article 21. This new law pitched against the so-called love jihad may get struck down in a court of law. But what kind of a society does a hate campaign like this leave us with? This particular legislation is assuming and presuming that women are incompetent, have lower mental capacity, and are incapable of understanding what they are doing. जो जिस लड़की को जानकारी नहीं होती, जिसको अपने विषय में और अच्छा और बुरा नहीं सोचा सकता, भाई शादी परिवार की मर्जी से होती थी तो कितनी खुशहाल जिंदगी चलती थी. आज शादी कुछ लड़कियां अपनी मर्जी से करती हैं, अपने विवेक के आधार पर करती हैं, बालिकाएं सब कुछ होते हैं, लेकिन वह रिश्ता जज्बाती रिश्ता होता है. मुझे एक हिप्नोसिस एक हिप्नोटिक्स के डॉक्टर के पास भी लेके गए कि इसने मुझे हिप्नोटाइज करके रखा है इतने सालों से, और हम अपने खुद ही में नहीं है, और वो डॉक्टर सामने बैठा है 2 घंटे का कॉन्वर्सेशन. डॉक्टर कह रहा है ये नॉर्मल है. मैं दावा करता हूँ इस बात का, कोई भी हिंदू लड़की अपनी मर्जी से धर्म परिवर्तन कर नहीं सकती. आपने सुनी है पद्मावती गानी? सुनी या नहीं सुनी है? 16,000 हमारी हिंदू नारियों ने अलाउद्दीन खिलजी हमें टच ना करते अपने आप को जिंदा चिताओं में जला दिया. दुनिया का सबसे बड़ा बलिदान था, जोर था. इसके बावजूद भी अगर कोई हिंदू लड़की किसी मुसलमान से प्यार करती है तो ये उसके दुर्भाग्य है, उसके लिए नर्क से बड़ी सजा उसके लिए. तो ये सुसाइड कर लेना चाहिए. क्यों? अपनी जान दे देनी चाहिए. जब उन्होंने आपको मतलब आपके बिना परमिशन लिए आपसे मतलब ऐसे आपको कन्वर्ट करने के लिए कह दिया, तो फिर आपका फिर नहीं क्या गया जिंदगी में, जब आप अपने रिलीजन को ही आप सही से आप कर ही नहीं पा रहे. लेकिन आपको मंजूर है अगर कोई मुस्लिम लड़की हिंदू परिवार में? हाँ, कोई बात नहीं, हम तो दिल से एक्सेप्ट करते हैं उसको. फॉर हिंदू मैन हैज अ रोमांटिक रिलेशनशिप विद अ मुस्लिम वुमन, इट्स एक्चुअली अ वंडरफुल थिंग. Yeah. Because you're reducing the number, and we actually saw in the implementation that in one case, in other cases, these were all consensual relationships. The Muslim men were criminalized and arrested, and so on. But in one case where there was a Hindu man who married in these recent weeks, a Muslim girl, he was given police protection. Idea of Muslim man as a sexual predator is not a new one. It was used to create hate in the partition riots. जो दादाजी थे, मेरी जो दादी थी, मेरी नाना नानी थे, अक्सर हमें वो जानकारी देते थे कि जब देश का बंटवारा हुआ था, बंटवारे के दौरान लाखों हिंदुओं को एक ही रात में काट दिया गया था. 1984 में शाखा में जाना शुरू किया था राजद की. उन आयोजनों में जो संतों के द्वारा हमें जानकारी दी गई कि हमारा देश कैसे कटा, कैसे बटा, कैसे 800 साल तक हमारे देश पर मुगलों ने राज किया, वो सारी बातें मेरे दिमाग में रहती थी.
जिहादियों के खिलाफ एक बहुत बड़ा कठोर कानून बना है। इससे बहुत हिंदू समाज को धर्मांतरण का जो विषय आता था उस पर बहुत नकेल कसी जाएगी और जिहादी डरेंगे भी इसमें। ये लव जिहाद होता क्या है? वोट बैंक है, ट्रूथ का कोई बेस नहीं। घर में घुस के मारेंगे, घर से निकाल के मारेंगे अगर हमारी बहन बेटी को तंग करोगे। कभी पता नहीं था कि इतनी हिम्मत अंदर से आएगी। ये नफरत की झूठी बात है। जो हमारे बच्चे हैं उनको हम दोनों किताब ला के देंगे, गीता और कुरान, नाम भी उसका राम खान लिखेंगे। हिंदू मुस्लिम कोई नहीं है प्यार करने वाली, जो मोहब्बत कर रहा हो हिंदू कहाँ है ना मुसलमान। इट वॉज ऑनेस्टली वेरी स्केरी, चैलेंजिंग एंड डिसहार्टनिंग टू वर्क ऑन दिस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट्री। नॉट ओनली डज इट टेक अ टोल ऑन यू व्हेन यू आर वॉचिंग एंड हियरिंग हेट इन रियल टाइम, यू हैव टू ऑल्सो बी वेरी केयरफुल अबाउट व्हाट यू फाइनली पब्लिश। There was a bunch of people who were involved in this project, including camera persons, graphics persons, video editors, and senior editors. All of this includes huge costs and huge time. And none of this would have been possible without your help. So thank you so much from the bottom of all our hearts. Please keep supporting The Quint.